है व्हाट्सअप यूट्यूब, माय नेम इज चांद अकरम एंड यू वाचिंग एरिया। तो आज के इस वीडियो में हम जो बिल्ड करने जा रहे हैं वो हर बंदा कर सकता है, यानी कि 30,000 रुपये की बिल्ड कोई भी कर सकता है और इससे भी कम हम आने वाले हैं 15,000 के ऊपर। तो आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं कि 15,000 की बिल्ड करें या ना करें। तो बेसिकली इस वीडियो के अंदर आपको दो बिल्ड्स बताऊंगा, दो अलग अलग ग्राफिक कार्ड्स के साथ। जोन सी आपका दिल करे, जोन सी आपको अच्छी लगे वो आप कर सकते हैं। तो फर्स्ट हमारी बिल्ड होगी, आपने एक पीसी बाय करना है जो कि Core i5 2400, जो कि Core i5 की सेकंड जनरेशन विद 8 GB ऑफ रैम। और हार्ड ड्राइव नहीं बाय करनी, हार्ड ड्राइव के थोड़े पैसे बचा लेने हैं। ये आपको 10,000 रुपीज़ में आसानी से अवेलेबल मिल जाएगा, कहीं से भी किसी भी मार्केट से आप इसे बाय कर लें और आपने इसे लेके रख लेना साइड पे। अब आपने क्या करना है, अब आपको एक हार्ड ड्राइव चाहिए। मैं आपको ये रिकमेंड करूँगा कि 4,000 रुपये के अंदर आप कोशिश कीजिए आपको ज़्यादा से ज़्यादा हार्ड ड्राइव मिल जाए, लेकिन वो पुरानी ना हो। उसकी वजह ये है, जितनी पुरानी हार्ड ड्राइव होगी वो उतना कम परफॉर्म करेगी। इसलिए आप एक WD की 1 टेराबाइट की हार्ड बाय कर लें, थोड़ी सी यूज्ड में, वो आपको 2,500 से 3,000 रुपये के अंदर मिल जाएगी। और एक 500 GB की ज़्यादा यूज्ड हार्ड बाय कर लें, जिसके अंदर आप एक अपना फजूल डाटा रखेंगे, तो आपकी 1.5 टेराबाइट की हार्ड हो जाएगी। और अब मेन बात आती है ग्राफिक्स कार्ड की। तो यहाँ पे इस बिल्ड के अंदर अगर आप चाहें तो दो ग्राफिक कार्ड्स हैं, गीगाबाइट GeForce GTX 1050 Ti 4 GB GDDR5 के वर्जन, और एस्पायर रेडियन RX 460 2 GB GDDR5। अब इन दोनों में मेजर डिफरेंस क्या है कि RX 460 जो है वो आपको 15,000 रुपीज़ में मिल जाएगा, और जो GTX 1050 Ti है 4 GB वाला वर्जन, वो आपको 90,990 रुपीज़ का मिलेगा सी जोन से अगर आप बाय करते हैं। लेकिन अब अगर लोकल मार्केट से बाय करेंगे तो हो सकता है आपको इससे थोड़ा कम या थोड़ा ज़्यादा अवेलेबल हो जाए। अब यहाँ पे जो बात सोचने वाली है, अगर आप एक Core i5 सेकंड जनरेशन के साथ ही जाना चाहते हैं तो यहाँ पे आप Spire Radeon RX 460 को ही बाय कीजिए, क्योंकि आपका बजट वरना आपका बजट ओवर दैन 30,000 PKR हो जाएगा। तो मैं आपको ये रिकमेंड करूँगा, अगर आप एक Core i5 के साथ ही जाना चाहते हैं सेकंड जनरेशन के साथ, तो आप RX 460 ही बाय कीजिए। लेकिन अगर आप ये सोचते हैं कि प्रोसेसर थोड़ा सा स्लो भी हो जाए लेकिन ग्राफिक कार्ड जो है वो अच्छा है, तो आप एक Core 2 क्वाड ले सकते हैं। उसके साथ आप GeForce GTX 1050 Ti लगा सकते हैं। मेजर डिफरेंस ये है कि जब आप एक Core 2 क्वाड ले रहे होंगे तो आपको ये 6,000 रुपीज़ या 7,000 रुपीज़ के अंदर आसानी से अवेलेबल मिल जाएगा। तो आपके पास थोड़े पैसे भी बचेंगे कि आप इसके अंदर हार्ड ड्राइव लगा सकें। और अब बात आती है, अब आपके पास 1,000 रुपया बच जाएगा अगर आप एक Core 2 क्वाड के साथ जाते हैं, GTX 1050 Ti, और अगर आप Core i5 सेकंड जनरेशन के साथ Radeon RX 460 के साथ जाते हैं, तो आपके पास फिर भी इन दोनों बिल्ड्स के साथ 1,000 रुपया बच जाएगा। तो आपने उसे 1,000 रुपये का क्या करना है, क्योंकि ये दोनों हैवी ग्राफिक कार्ड्स हैं। जो आप कंप्यूटर बाय करेंगे उसके अंदर एक नॉर्मल 300 वाट्स की पावर सप्लाई होगी, तो आपने एक पावर सप्लाई बाय करनी है जो कि होगी 500 वाट्स की, जो कि Corsair की भी हो सकती है या किसी और कंपनी की, जो सी आप चाहें आप यूज़ में बाय कर लें, क्योंकि नई आपको महंगी मिलेगी। तो अब आती है बात बेंचमार्क्स की। तो RX 460 के ऊपर आपको तकरीबन हर गेम हाईएस्ट 1080p अल्ट्रा सेटिंग्स के ऊपर 40 to 60 FPS के अंदर ही दे देगी, GTA 5 से लेके Battlefield 4 या Battlefield 1 तक। Battlefield 1 जो 2017 के अंदर अभी न्यूएस्ट गेम आई है, वो भी आराम से चला लेगा RX 460। बस उसके अंदर आपको 1080p लो या मीडियम या हाई, इसके ऊपर मुझे पता नहीं, क्योंकि मैंने Battlefield 1 इसके ऊपर ट्राई आउट नहीं की। GTA 5 और अदर GTA 4, क्योंकि GTA 4 एक बहुत ही बुरी ऑप्टिमाइज्ड गेम है जो कि किसी भी हाई एंड ग्राफिक कार्ड के ऊपर भी अपनी फुल परफॉर्मेंस नहीं देती, मतलब कि बहुत ही अच्छे ग्राफिक्स नहीं देती। लेकिन GTA 5 बहुत ही अच्छी गेम है, उसके अंदर आपको 60 to 70 FPS अचीव हो जाएंगे आराम से RX 460 के साथ। और अगर बात करें GTX 1050 Ti की, तो इसके अंदर आपको 80 to 90 FPS अचीव होने वाले हैं GTA 5 1080p अल्ट्रा सेटिंग्स के ऊपर। और मैं GTA 5 का बेंचमार्क इसलिए दे रहा हूँ क्योंकि हमारे पाकिस्तानी जो भाई हैं ना, वो ज़्यादातर GTA 5 ही खेलते हैं। पता नहीं क्यों हमारे सर के ऊपर GTA 5 ही सवार है, हम दूसरी गेम नहीं खेलते। चलिए कोई बात नहीं, आप खेलें, आपकी पसंद है। तो आज की बिल्ड आपको कैसी लगी है मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, और मैं मिलूँगा आपको नेक्स्ट वीडियो के अंदर। दिस इज़ चांद अकरम साइनिंग ऑफ। अल्लाह हाफिज़।